मिस्टर फैजू क्लियर, थोड़ा सा क्लियर करो। थोड़ा इधर आ जाओ गाड़ी के पास। भाई थोड़ा सा रेंज रोवर के पास। मुबारक हो न्यू कार। उधर चल ना। फैजू भाई इधर कैसे हो? फैजू भाई इधर, फैजू भाई इधर। ये वेट ना भाई शॉट रेडी ओवर में क्वेश्चन अरे सर इतना जल्दी। भाई फैजू वेट ना। वेट फैजू भाई एक बस हाँ बस। अदनान वेट। अदनान भाई थोड़ा ये भाई हैप्पी बर्थडे बिलेंडर। वेट अरे एक मिनट रुको ना यार। 1 मिनट में क्या हो जाएगा? भाई ने तो बर्थडे में बुलाया नहीं, अकेले केक कर लिए। अदनान ये ज़्यादा बुलाया ना बर्थडे में।